अस्सलामुअलैकुम। तो आज हेल्थ केयर टिप्स की तरफ से हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हम बात करेंगे हाइलिक्सिया सिरप के बेनिफिट्स की, इसके साइड इफेक्ट्स की, इसके यूजेस की और इसकी प्राइस की। अगर इसके बेनिफिट्स की बात करें तो ये नॉर्मली कफ के लिए इस्तेमाल किया जाता है, चाहे वो किसी भी किस्म की कफ हो। अगर आपको म्यूकस वाली कफ है या ड्राई कफ है तो भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक शुगर फ्री सिरप है, शुगर वाले पेशेंट भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर इसके साइड इफेक्ट्स की बात करें तो ये IV वाइलीफ एक्सट्रैक्ट सिरप है, यानी नेचुरल प्रोडक्ट है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और अगर आपको कोई मेजर प्रॉब्लम है तो अपने डॉक्टर से रब्ता करके इसको इस्तेमाल करें। और अगर इसके यूजेस की बात करें तो 1 से 4 साल के बच्चों के लिए आधा चम्मच दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल कर सकते हैं, और 5 से 12 साल के बच्चों के लिए 1 चाय का चम्मच दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल कर सकते हैं, और बड़ों के लिए 1.5 चम्मच चाय का दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल कर सकते हैं। और अगर इसकी प्राइस की बात करें तो पाकिस्तानी रुपयों में इसकी 220 रुपये प्राइस है। ये आपको किसी भी फार्मेसी या मेडिकल स्टोर से बआसानी मिल जाएगा।